अगर आपकी भी गाड़ी चालू नहीं हो रही है तो आपको क्या करना है कि चाबी ऑन करना है। चाबी ऑन करने के बाद आपको चेक करना है कि क्या हुआ है। फिर आपको बाहर जाना है। बाहर जाने के बाद ये डिब्बा खोलना है। डिब्बे में नोजल न्यूट्रल टाइप का ऑप्शन होगा, उस पर देखना है आपको। देखने के बाद उसको खोलना है। खोलने के बाद आपको वायर लेना है, एक अच्छा सा वायर। और वायर लेने के बाद वो दोनों वायर, एक वायर दोनों में सटा देने का है। और सटाने के बाद जाकर आप देखिएगा कि गाड़ी आपकी ऑन हो जाएगी। आप चेक करिएगा उसके बाद ऑन करके।